नमस्कार दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए यह औषधि लेकर आया हूँ। यह औषधि गर्भाशय में गांठ होना, गर्भाशय में इन्फेक्शन होना, पुराना अस्थमा, पुराना श्वास रोग के लिए एक बहुत ही उत्तम औषधि है। महिलाओं के गर्भाशय में गांठ बन जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है। महिलाओं के गर्भाशय की इन्फेक्शन के लिए, सभी प्रकार की गांठ रसौली को घोलने के लिए इस औषधि का प्रयोग किया जाता है। पुराना अस्थमा, पुराना श्वास रोग के लिए भी इस औषधि का प्रयोग करिए। पुराना श्वास रोग में इस औषधि की जड़ ले। इस औषधि को कंटकारी, कटेरी, छोटी कटेरी, बड़ी कटेरी के नाम से यह औषधि आती है। इस औषधि की जड़ लीजिएगा। कंटकारी औषधि की जड़ लेकर सुखा कर रख लीजिएगा और आधा से 1 ग्राम इस औषधि का बारीक पाउडर लेकर सुबह शाम शहद से खाने से पुराना अस्थमा, पुराना से पुराना श्वास रोग ठीक हो जाता है। और इस औषधि का 10 ग्राम जड़ लेकर काढ़ा बनाकर पीने से महिलाओं के गर्भाशय की शुद्धि होती है। महिलाओं के गर्भाशय में इन्फेक्शन होता है, गर्भाशय का इन्फेक्शन और यूट्रस में सिस्ट गांठ को इस औषधि के प्रयोग से घुल जाती है। दोस्तों, सुबह शाम इस औषधि का प्रयोग करें। यह औषधि कंटकारी, 2 तरह की कंटकारी आती है, सफ़ेद कंटकारी और नीले फूल वाली कंटकारी। इसे छोटी कटेरी और बड़ी कटेरी के नाम से भी जाना जाता है। इस औषधि की पहचान करिए दोस्तों। इस औषधि पर इस तरह के फूल आते हैं, श्वेत कंटकारी है, और इस तरह के ये इस पर बीज लगते हैं दोस्तों। यह इस तरह के इस पर बीज लगते हैं और इस तरह के इस पर फूल लगते हैं। यह सफ़ेद कंटकारी है, एक नीले फूल वाली कंटकारी होती है। इस औषधि का प्रयोग करने से पुराना अस्थमा और महिलाओं के गर्भाशय में इन्फेक्शन, महिलाओं के गर्भाशय में गांठ का बन जाना इस औषधि के प्रयोग से ठीक हो जाता है। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें।